नमस्कार दोस्तों, क्रॉनिकल स्टडी चैनल पर आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी ट्रिपल एससी की तरफ से लगातार दूसरे दिन एक अच्छी खबर आ रही है और आज 3 मार्च 2020 को आयोग की तरफ से एक और नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है और ये नोटिफिकेशन है विज्ञापन संख्या 26 वर्ष 2016 के सम्मिलित कनिष्ठ सहायक और कनिष्ठ लिपिक सामान्य चयन प्रतियोगात्मक परीक्षा 2016 के सेकेंड वाले फेज की। जैसा कि फ्रेंड्स सभी को पता है कि 4264 पदों के अगेंस्ट इसकी हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग के लिए एक बार शेड्यूल जारी किया गया था, लेकिन किसी कारणवश वो शेड्यूल फॉलो नहीं हो पाया था और पुनः इसका जो है एक बार शेड्यूल जारी किया गया है मार्च के माह में। और पूरा कार्यक्रम यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये 18 मार्च से 26 मार्च तक इसकी टाइपिंग 2 पालियों में लखनऊ में ही आयोजित की जाएगी, राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज लखनऊ में। तो पूरा शेड्यूल अकॉर्डिंग टू जो है रोल नंबर ये बाद में शायद जारी किया जाएगा या एडमिट कार्ड वगैरह पे मेंशन होगा, लेकिन पूरा इन्होंने अपना जो उसका है फ्लो चार्ट वो उन्होंने दे दिया है कि 18 तारीख को फर्स्ट शिफ्ट में, सेकंड शिफ्ट में, दोनों शिफ्ट 8 बजे से सुबह और दोपहर बाद 12 बजे से होगी और 300 अभ्यर्थियों को कॉल किया गया है। तो इस तरीके से 25 तारीख तक 300 अभ्यर्थियों को प्रत्येक शिफ्ट में कॉल किया गया है और जो बाकी बचे 26 तारीख को 64 अभ्यर्थी होंगे उनको कॉल किया गया है और 26 की जो सेकंड शिफ्ट है उसको रिजर्व रखा गया है। किसी भी तकनीकी खराबी की स्थिति में उनकी दोबारा 26 को उन अभ्यर्थियों की करा ली जाएगी। तो इस तरीके से एक अच्छी खबर है। ये 2016 से भर्ती अभी भी लंबित है, 2020 आ गया है, लेकिन इसकी टाइपिंग टेस्ट यदि 2019 में नवंबर माह में होनी थी, नवंबर दिसंबर में, यदि वहाँ पे हो जाती तो डेफिनेटली अब तक इसका फाइनल रिजल्ट भी हो सकता था, आयोग घोषित कर देता, लेकिन ये उस समय नहीं हो पाया था। लेकिन अब आयोग ने मार्च माह में इसका पूरा शेड्यूल जारी कर दिया गया है, तो इसकी तरफ ये मान के चलिए कि ये अप्रैल में रिजल्ट अब आयोग दे सकता है, क्योंकि 26 तक ये हो जाएगा तो डेफिनेटली इसको बहुत ज़्यादा प्रिपेयर करने के लिए कुछ बचेगा नहीं। यदि ये चाहेंगे तो अप्रैल माह में इसका फाइनल रिजल्ट भी घोषित कर सकते हैं। तो जैसा कुछ होगा फ्रेंड्स, आगे अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी। यदि आप यूपी ट्रिपल एससी की कोई भी अपडेट्स चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यदि ये मेरा प्रयास आपको सार्थक लगता है तो आप वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।